So today we will name this compound. Hurry up, try to name this compound. Hurry up. So first find out the oxidation number of chromium. What should be the oxidation number of chromium in this complex? See, water is a neutral. Leave it. This is a hydrate only, bete. Potassium is a positive one. Chromium you have to find, and you have two oxalate, and each oxalate carry negative one charge. Okay, negative two. Two will carry four. Is coming. Okay, bete. Two will carry four negative. Hurry up. Now find out the charge oxidation state of chromium in this complex first. You think you all up? Hurry up. Yes. Cbete, the charge will be positive 3. ठीक है? अब naming कैसे करोगे? सबसे पहले you will write cation. ठीक है? This is cation, that is potassium. Now coordination sphere का आपने ligands के name करने हैं. तो ligands कौन कौन से हैं? Ligands you have oxalate, you have water means aqua. तो हमें पता है कि एक्वा पहले आएगा, जस्ट नेम इट. हाउ मेनी वाटर आर देयर? देयर आर टू वाटर, सो देयर विल बी डाई एक्वा. हाउ मेनी ऑक्सलेट आर देयर? देयर आर टू ऑक्सलेट दैट इज नेगेटिवली चार्ज, सो डाई ऑक्सलेटो इज अ डाई ऑक्सलेटो. ठीक है, देन उसके बाद बेटे ये कॉम्प्लेक्स जो है वो नेगेटिवली चार्ज है, तो क्रोमियम के बीच में क्या आ जाएगा? राइट हियर नाउ, क्रोमेट. और कितना ऑक्सीडेशन नंबर है? दैट इज 3. ठीक है, एंड दिस इज नॉट नाउ द काउंटर आयन, दिस इज हाइड्रेट. वाटर हाइड्रेटेड है, तो यू विल राइट ट्राई हाइड्रेट. Okay, so this is trihydrate. Okay, bete. So naming is very much important. Now next, I am again giving you one more. The structure is yes. Anji. Just try to name this complex. Hurry up. Try to name this better. So again, first find out the oxidation number of cobalt. Again, we take assume cobalt is X. Ammonia is not having any charge. Chlorine is having minus one, so three chlorine are there. So minus three is equal to zero. So X will be positive 3. जो central ligand है उसका जो central metal atom है बेटे, उसका जो charge है हमेशा positive में होता है, as it is metal, can't be negative. ठीक है, so you got cobalt positive. Now in the coordination sphere you have this ligand amine, you have this ligand chlorido, so A come in the alphabetic order first. So how you will name this complex now? That is penta. How many amine are there? Pentamine, chlorido. Now this coordination sphere is positively charged, not negatively charged, as the counter ion attached to it is negative. So it is positively charged sphere.
Now you will not add the word 8 to this cobalt. It will remain as cobalt only. Okay? So it is cobalt. The oxidation state of this cobalt is 3. And then ye kya hai? Chloride. This is a counter ion, not a ligand. So you will not add O word to it. You will write only chloride. Okay? You will write only chloride. Now next bete. The next is, write down Cr, Cl3, Py3. Yes. Hurry up. It is also 3. Now find out the oxidation state first. Again, chromium X, chlorine. One chlorine is having -1 charge. So 3 will be having -3 plus 0 is equal to 0. Means chromium will be having +3 oxidation state, a number. Okay. Now let us name it. See, these two are ligand. The alphabet C come before the P. Okay. So it will be trichloride. Tripyridine. This chromium. Okay. Having which oxidation state? 3. Okay, 3. So it doesn't have any charge, but as +3 cancel out with -3. Okay, +3 canceling out with -3. So it will not be having any kind of charge, this complex. Okay, next one. Okay, write down. CsFeCl4. Okay. CS, these all are from NCRT itself. Bete. Now you got the sample paper also. You know how the paper is going to come now. Hai na? The nomenclature you should know, VBT, CFP. It's very important. So again, you will find out the oxidation number first. Cesium is having +1 oxidation number. Iron, you have to find 1. Chlorine is having -1. So 4 will be having -4 is equal to 0. Okay. So let me assume X4 iron. So it will be +3. So iron is +3. Now start naming the complex. As the counter ion is before the coordination sphere, so you will write counter ion first, that is cesium. Okay. Now how many chlorine are present? There are 4. So tetra chloride. Okay. Now this complex is negatively charged. As you can see, but a counter ion is an cation. So this coordination sphere is negatively charged. So you will write ferrate, not iron. You will write ferrate for it. So it will be ferrate. Then in the Roman, you will write 3. Okay. So it is cesium, tetrachloride, ferrate. Got it? Now next, write down. Hurry up. So first of all, find the oxidation number of manganese. Oxidation number of manganese.
हरिया बेटे जस्ट ट्राई योर सेल्फ ऑल्सो सी बेटे वन पोटेशियम विल बी हैविंग वन एंड फोर विल बी हैविंग फोर मैग्नीज यू हैव टू फाइंड आउट सिक्स क्लोरीन इज माइनस सिक्स मीन्स इट इज पॉजिटिव टू ठीक है इट इज पॉजिटिव टू राइटिंग सो दिस पोटेशियम अगेन यू विल नॉट राइट एनी टेट्रा पोटेशियम फॉर द काउंटर आयन द वर्ड ट्राई टेट्रा नथिंग इज यूज जस्ट यू हैव टू राइट पोटेशियम ठीक है काउंटर आयन के लिए कुछ भी नहीं एड करना होता बेटे आपने नाउ हाउ मेनी क्लोरीन आर देयर देयर आर सिक्स क्लोरीन सो इट विल बी हेक्सा क्लोराइडो ठीक है हेक्साक्लोराइडो नाउ दिस कॉम्प्लेक्स विल बी नेगेटिवली चार्ज एज द काउंटर आयन आर पॉजिटिव कैटायन सो दिस मस्ट बी एनायन तो नेगेटिवली चार्ज के लिए हम क्या लगाते हैं एट तो मैग्नेट एंड द ऑक्सीडेशन नंबर इज टू ओके द ऑक्सीडेशन नंबर इज टू मानवीय यू विल राइट क्लोराइडो बेटे नॉट क्लोरो क्लोरो पहले यूज होता था जो पहले नॉमेनक्लेचर है यू विल फाइंड इन सम ऑफ द बुक इट इज रिटन क्लोरो फ्लोरो ब्रोमो बट नाउ द नॉमेनक्लेचर हैज चेंज नाउ इट इज क्लोराइडो फ्लोराइडो इन सम ऑफ द बुक दे आर राइटिंग नाउ ऑल्सो सो नाउ लेट अस सी वन मोर ठीक है हैविंग टू कॉम्प्लेक्सेस बोथ केटाइन एंड एनायन सो यू हैव पी टी पी वाई पी टी सी एल फोर दिस इज यस यस बेटा नाउ हाउ यू विल डू दिस अच्छा इसका ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालोगे सी देखो इसका कैसे निकालोगे अब हमारे पास टू प्लैटिनम है ना तो हम इसको टू एक्स कर देंगे पिरिडिन का कोई भी चार्ज नहीं है क्लोरीन के माइनस फोर इज इक्वल टू जीरो तो मींस आपको एक्स क्या आ जाएगा पॉजिटिव टू इसका मतलब ये भी पॉजिटिव टू है ये भी पॉजिटिव टू है दिस प्लैटिनम इज ऑल्सो पॉजिटिव टू And this platinum is also positive too. Both the platinum are of positive too. ठीक है अब हमने ये भी निकाल लिया टू है और टू है अब इसके बाद let us start naming this complex. ठीक है So pyridine है बेटे So tetra pyridine. अब ये देखो ये इस तरफ लगा है इसका मतलब ये पॉजिटिव सफियर है कोऑर्डिनेशन सफियर पॉजिटिव है जो बेटे दिस साइड लगा है वो नेगेटिव है ठीक है तो अगर ये पॉजिटिव है तो इसके प्लैटिनम के साथ एट नहीं आएगा तो ये ऐसे लिखोगे प्लैटिनम प्लैटिनियम और इसका जो चार्ज है वो सेकेंड है ठीक है अब इसका अब क्या करोगे टेट्रा क्लोराइडो ठीक है टेट्रा क्लोराइडो प्लैटिनेट क्योंकि अब ये नेगेटिवली चार्ज है ठीक है नेगेटिवली चार्ज है ओके क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन जो सफियर है इस पॉजिटिव को बैलेंस कर रहा है मतलब इसके ऊपर बेटे पॉजिटिव टू चार्ज है क्योंकि प्लैटिनम के कारण इसके ऊपर पॉजिटिव टू चार्ज था और इसके ऊपर माइनस फोर था तो ये नेगेटिव टू रह गया ठीक है तो ये जो कोऑर्डिनेशन सफियर है या कॉम्प्लेक्स आयन है दिस कॉम्प्लेक्स आयन इज नेगेटिवली चार्ज दिस कॉम्प्लेक्स आयन इज पॉजिटिवली चार्ज जहां पे पॉजिटिवली चार्ज है उसके लिए हमने प्लैटिनम लिखा जहां पे नेगेटिवली चार्ज है वी हैव रिटन एट प्लैटिनेट ओके बेटे So one more of this type now.
write down CO Cl2 NH3 2 CrCN6 वहां पे कोबाल्ट है, यहाँ पे क्रोमियम है. Here you are having cobalt and here you have having chromium. निकाल लो अब ऑक्सीडेशन स्टेट. वेट, इसके आस बेटे बाहर थ्री भी है. दिस इज थ्री, ठीक है, दिस इज थ्री. अब कैसे निकालोगे? अब देखो, अगर इसकी स्क्वेयर ब्रैकेट के बाहर थ्री है, इसका मतलब थ्री कब आएगा? जब यहाँ पे माइनस थ्री होगा. जब आपको जब आप जूनियर स्टैंडर्ड में होते हो तो आपको कैसे सिखाते हैं, ये पॉजिटिव टू है, ये सी एल नेगेटिव है, तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो एम जी सी एल टू बनता है ना. जो इसका सुपरस्क्रिप्ट है बेटे, यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में आ जाता है. इन द सेम वे जो इसका सुपरस्क्रिप्ट होगा, क्योंकि ये होगा कैटायन आपका और ये होना है आपका एनायन, ठीक है. एनायन का जो सुपर स्क्रिप्ट है वो यहाँ पे आ गया थ्री. इसका मतलब इसके ऊपर माइनस थ्री चार्ज है, ठीक है. अब ये माइनस थ्री कैसे आ सकता है कि क्यों साइनाइड के होते बेटे माइनस सिक्स? अगर ये पॉजिटिव थ्री हो तभी तो ये माइनस थ्री आएगा, ठीक है. ये माइनस सिक्स हो गया. अगर एक साइनाइड का माइनस वन है तो थ्री क्रोमियो कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स. ओके, ठीक है. तो क्रोमियम का ऐसे आपका प्लस थ्री निकल गया. अब इसका कोबाल्ट का निकालो बेटे, हरिया कोबाल्ट का. नो बेटे, कोबाल्ट का पॉजिटिव टू नहीं आएगा. क्यों नहीं आएगा? देखो, अब स्क्वायर ब्रैकेट के आस पास थ्री है तो आपने इसको थ्री एक्स ज्यूम कर लिया, ठीक है. अब क्लोरीन कितने है? टू, और टू थ्री जार सिक्स हो जाएगा, तो माइनस सिक्स हो गया इज इक्वल टू जीरो. तो एक्स विल बी प्लस थ्री, तो कोबाल्ट भी प्लस थ्री आएगा. ओके मानविया, गॉट इट? हाँ जी, समझ आई बेटे? दोनों का प्लस थ्री आएगा आपका, प्लस टू नहीं है, क्योंकि इसकी जो ब्रैकेट है, आप जैसे किसी भी फॉर्मूला में मल्टीप्लाई करते हो तो जो ये बाहर है वो दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा. ओके मानविया, यस और नो? हाँ जी, सबको आ रहा है बेटे समझ? हाँ, तो इट विल बी पॉजिटिव थ्री देन. हाँ, तो इट इज पॉजिटिव थ्री देन. इट विल बी पॉजिटिव थ्री. इट विल ऑल्सो भी, ये क्रोमियम भी पॉजिटिव थ्री है, ये कोबाल्ट भी पॉजिटिव थ्री है. तो जब ऐसा कुछ हो तो आपने ऐसे निकालना होता है. देखो, थ्री थ्री एक्स, थ्री टू आर सिक्स, माइनस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, एक्स इज इक्वल टू प्लस थ्री, ठीक है. एंड इसका कैसे निकालोगे? प्लस सिक्स. हमें कैसे पता चला माइनस सिक्स? हमें कैसे पता चला प्लस थ्री है? क्योंकि हमने ये जो स्क्वेयर ब्रैकेट के इधर थ्री लिखा है वो इसका सुपरस्क्रिप्ट होगा, ठीक है. अब चलो नेमिंग करो. अब हमें ऑक्सीडेशन नंबर पता चल गया और हमें पता है कि ये केटाइन है तो ये एनायन है. ये कौन सा कॉम्प्लेक्स आयन है? ये केटाइन है, ये एनायन है. केटाइन है तो कोबाल्ट ऐसे लिखोगे, ये एनायन है तो क्रोमियम के लिए क्रोमेट लिखोगे. यू विल राइट क्रोमेट. यस मानविया. मैम, 3x माइनस 6 इज इक्वल टू 0 है, तो 3x इज इक्वल टू 6, फिर x इज इक्वल टू 6 बाय 3, 2 ही आया. किसका बेटे? मैम कोबाल्ट के लिए 3x माइनस 6 इज इक्वल टू 0 लिखा है आपने. यस यस यस, यू आर राइट. यस यू आर राइट. हाँ, तो आपका x प्लस 2 बन जाना है ऐसे, है ना? यू आर राइट. हाँ, यू आर राइट बेटे. एक्स प्लस, हमने थ्री एक्स अज्यूम कर लिया इसको, ये माइनस टू इंटू थ्री माइनस सिक्स, एक्स विल बी इज इक्वल टू प्लस सिक्स, एंड
x will be is equal to 6 upon 3. Yes, it will be 2. It should be 2. Yes, you're right. Okay, it should be 2. According to this, yes. या तो यही आना चाहिए. वेट, इफ देन इसका चार्ज क्या बनता है बेटे? नहीं, नो, सी सी बेटे ना, तो इसका होल चार्ज क्या बन जाएगा? ये आप प्लस टू कहते हो तो इट विल बी प्लस फोर, है ना, इट विल बी माइनस टू, तो इट विल बी प्लस फोर एंड इट विल बी माइनस टू. यस, इट विल बी कैंसल आउट, सो इट विल नॉट हैविंग एनी चार्ज, दिस कॉम्प्लेक्स इज हैविंग. ठीक है, देखो ये बेटे, ये प्लस टू हो गया, ये माइनस टू हो गया, ये विल, इट विल बी कैंसल आउट. देन अकॉर्डिंग टू दिस, दिस कोऑर्डिनेशन विल बी हैविंग जीरो चार्ज. So yes, it will not having charge. Yes, it will be plus 2 only. ठीक है, अब चलो नेमिंग करो. Yes. Okay, naming, name it now. So हमारा अमीन पहले आता है, क्लोरीन बाद में आता है. तो there are how many amine? There are 2 amine. Dichloride. And this is a positively charged complex. Then it is cobalt with oxidation state 2. Okay. Then this is hexacyanide. And this is now negatively charged complex. Then it will be chromate 3. It will be chromate 3. Okay. हाँ, cobalt second I have written. ठीक है, diamine, dichloride, cobalt, hexacyanide, chromate. ठीक है, writing wrong one. कैसे? Write down the other one. Hurry up. Yes. Find out this one, bete now. Write down here. How can it be possible? Write down 2 here. Now find out. Hurry up. Yes. अब क्योंकि silver silver दोनों बेटे silver है, तो you can assume now 2x. ठीक है, जब दोनों complex ion में same metal atom हो जाए तो 2x assume करके आप दोनों की oxidation state निकाल सकते हो. Hurry up, निकालो. Yes, it will be positive 1 as 2x ammonia ki kuch bhi nahi hai bete, it will be 0. 1 cyanide is having minus 1, then 2 will be having minus 2 is equal to 0. So x will be positive 1. It will be positive 1. It will be positive 1. Okay. Now start naming the complex bete. Now this is cation, this is anion. So iske piche silver ka silver rahega. But ये will change into arginate. It will change into arginate. चलो name करो, hurry up. आधा name तो मैंने बता ही दिया. This is silver. This is arginate. Now this is amine. This is cyanide. Hurry up. So that is diamine.
ठीक है, डायमीन सिल्वर, ओके, सो इट इज डायमीन सिल्वर एंड वन इज ऑक्सीडेशन नंबर, दिस इज डाई साइनाइडो, ठीक है, आर्जिनेट, इट विल बी फर्स्ट, ओके, हाँ, डायमीन सिल्वर, डाई साइनाइडो, आर्जिनेट. Now one more of this type. One more. Write down CrNH3 6 cobalt oxalate 3. Yes. पहले तो इसका बेटे ऑक्सीडेशन नंबर निकालो. ऑक्सलेट 3. हरी अप. सी अमोनिया का तो बेटे कोई चार्ज नहीं है. अमोनिया इज हैविंग नो चार्ज एट ऑल. ठीक है, अमोनिया इज हैविंग नो चार्ज. तो अब इसका देखो कैसे निकालोगे. अब इसके पास यहाँ पे भी कोई चार्ज नहीं है, यहाँ पे भी कोई चार्ज नहीं है. अगर हम 2x अज्यूम करके निकाल ले तो भी निकल जाएगा आपका ये. तो चलो निकाल लो, आप कैसे निकाल लोगे. हरी अब जस्ट मेक इट ट्राई. अगर आप 2x करके निकाल लोगे तो भी निकलना चाहिए, मगर इट इज नॉट द करेक्ट वे बिकॉज बोथ द कॉम्प्लेक्स आयन इज हैविंग डिफरेंट मेटल आयन. आपके हिसाब से क्या आ रहा है. देखो देखो, अगर मैं x अज्यूम करूं फॉर एग्जाम्पल, तो इसका तो कोई चार्ज ही नहीं है ये वाले का, तो है ना. x अज्यूम करें तो एक ऑक्सलेट का कितना चार्ज होता है, -2, तो 3 का कितना हो जाएगा, -6 = 0. तो इसमें x आपका +6 आता है, तो ऐसा तो कुछ हो ही नहीं सकता कि x +6 आए, है ना. अब ऐसे में क्या किया जाए कि इस पे जो चार्ज है बेटे इज इक्वल टू दिस मच चार्ज, है ना. इस पे जो चार्ज है इसके इक्वल है, तभी इसके सबस्क्रिप्ट में भी कोई चार्ज नहीं है, इसके सबस्क्रिप्ट में भी कोई चार्ज नहीं है. तो लेट अस डिवाइड दिस चार्ज इनटू 2, दैट इज इट विल बी पॉजिटिव 3, इट विल बी ऑल्सो पॉजिटिव 3. तभी तो इसका जो होल चार्ज है वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव 3, क्योंकि अमोनिया का तो कोई चार्ज नहीं है. ठीक है, जो x का चार्ज है वही इसका चार्ज है, क्योंकि अमोनिया का नहीं है. अब जो x का चार्ज है, अगर ये पॉजिटिव 3 और ये -3 है, तो इसका होल चार्ज क्या बन जाएगा, -3. तभी इसके सबस्क्रिप्ट में भी कुछ नहीं है, इसके भी सबस्क्रिप्ट में नहीं है, +3 + 3 कैंसल आउट हो जाता है. समझ आई बेटे कुछ. ठीक है, हमने ये निकाला +6. बेटे +6 नहीं होता, इनकी जो स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट है वो +3 होती है. अगर +6 तो हम मान नहीं सकते, कि अगर +6 यहाँ पे हम ले आए, अगर ये +6 है और ये -6 है, तो ये 0 हो जाएगा. ठीक है, इसका मतलब यहाँ पे भी कोई चार्ज है, क्योंकि ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स साइन है. इस कॉम्प्लेक्स साइन पे पॉजिटिव 3 है, इस कॉम्प्लेक्स आयन पे -3 है, तभी इसके सबस्क्रिप्ट पे कोई भी चार्ज नहीं है. गेटिंग माय पॉइंट. मींस इसके पैर में जाके, जैसे हम कहते हैं ए भी 3 पॉजिटिव है, बी 3 नेगेटिव है, तो ये कैंसल आउट, तो फॉर्मूला विल बी ए बी. इन द सेम वे इसके ऊपर होल चार्ज है 3 पॉजिटिव, वो सिर्फ इसके कारण आ रहा है, इसके कारण नहीं आ सकता, इट इज अ न्यूट्रल लिगेंड. इसके ऊपर होल चार्ज है पॉजिटिव, इसके ऊपर पॉजिटिव 3 है, ये -6 है, तो ये -3 है. आप अगर इकट्ठा करके निकालना चाहो तो ये तब भी निकल जाना था. ये देखो 2x - 6 = 0, तो x विल बी +3, ऐसे भी निकल जाना था. हमने दोनों मेटल एटम का इस केस में x अज्यूम कर लेना था. गॉट द पॉइंट. Yes. अब start naming it. हरी अब
तो ये आपका कैटायनिक कॉम्प्लेक्स है, दिस इज योर एनायनिक कॉम्प्लेक्स, सो इट विल बी हेक्सामीन, दिस इज क्रोमियम, यू विल राइट एज सच एज इट इज कैटायनिक कॉम्प्लेक्स, दिस इज साइनो, हाउ मेनी साइनो आर देयर, थ्री, सॉरी ऑक्सलेट, सो इट विल बी ट्राई ऑक्सलेटो, ठीक है, और ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है नेगेटिवली चार्ज, इट इज कोबाल्टेट, इट इज कोबाल्टेट, गॉट इट, यस बेटे, एनी डाउट, यू ऑल आर देयर, ओनली वन थम्स अप. So, in the next lecture, we are starting with the VBT. In the same way, the structure will be given to you. Your name will be given to you. You have to write the structure also. This kind of questions also come. Okay, name is given and you have to write the structures too.